मुझे ये ऐलान करते हुए खुशी हो रही है कि इस दौरान हमारे दरमियान मौलाना अबू जफर हसन नदवी साहब तशरीफ लाए हैं और उनकी मौजूदगी का भी हम फ़ायदा उठाएंगे। लेकिन उससे पहले मैं इस डिस्कशन का आगाज़ करते हुए फादर वास से ये पूछूंगा कि इट हैज़ बीन ऑब्जर्व दैट देर कैन बी नो पीस बिटवीन नेशंस अनटिल देर इज़ पीस बिटवीन रिलीजन्स and there can be no peace between religions until there is a dialogue between them. But when we speak about a dialogue between religions, are we departing from our faith? Are we making any compromises to our articles of faith? And does it entail anything which is beyond the grasp of a common man? I'd like Dr. Vas to pinpoint these things and he has something else to add. Please go ahead. Thank you. Yeah, so with regard to moving forward in terms of building up harmony between different religions and different peoples all over the world, we are well aware that in history, itihas mein problems hue the aur bhedbhav bhi hue the. So there are historic divisions that were there, and there is a call to each religion to go to its core values and its core spiritual depth in order to present that to humanity. And in our church over the last couple of years, there has been a reflection on this. And with regard to dialogue, it can take place at three levels. There is a dialogue of beliefs or of, you know, thoughts and the richness of each faith. Then there is the dialogue of worship and prayer. So where we understand each other's prayers and we join each other's prayers, and that has taken place. We have joint prayer meetings. And very, very important is the dialogue of social action and of life, where for humanitarian causes, we all work together. So when at the practical level, we do exchange and dialogue and share that, that is when we understand one another and we build bridges rather than continue with the old barriers. I think that in short is what it is. I'd just like to add that since each one has spoken about, you know, also the scriptures and talking of the theme of today, love God and love your neighbor, Ishwar ka prem aur bhai behan ka prem. So Jesus in chapter 5 of Matthew has spoken about the love of neighbor and the love of self as being a very, very important part of the core of our faith. So when a lawyer came and asked Jesus, which is the greatest commandment and what do I have to do to gain eternal life? He said, you know the commandments. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind and with all your strength, and love your neighbor as yourself. Now, of course, someone will say, now who is my neighbor? And initially, in the Jewish scriptures, it was that the neighbor is my fellow Jew. But then in the Jewish scriptures itself, it was extended and said, not only the fellow Jew, but the stranger in my midst is also my neighbor. And then extending to that is everybody who is a child of God is my neighbor. So Jesus, when talking to the Samaritan woman, or Jesus when talking to a Roman centurion, also appreciated their faith. So I think, you know, in all of our faiths, whether you take Muhammad, Buddha, Zoroaster, and all of these have taught us wonderful teachings which respect God and respect the very core of the human person. And when that dialogue takes place, and we do that in fora like this, as well as in our places of worship, and then very important in the work that we do for humanity in crisis moments, but also in our slums and mohallas and other places, when we do that, it will be a dialogue of action and a dialogue of life. I hope he has communicated his thoughts well to you.
and I don't have to repeat anything out of that. मैं ये कहना चाहूँगा, मेरा अगला सवाल जो है मौलाना हसन नदवी साहब से है कि हिंदुस्तान में एक चीज़ जो हम बहुत शिद्दत से महसूस करते हैं वो ये है कि मज़हबों के दरमियान जो है फासले वो बढ़ते जा रहे हैं और लोग जो हैं वो एक दूसरे के मज़हब से नावाकफियत की बुनियाद पर या किसी और बुनियाद पर आप कह लीजिए वो जो है वो मुतनफ़िर होते जा रहे हैं एक दूसरे से. इस दौरान मैंने एक ख़बर पढ़ी कि कुछ लोगों ने गुजरात में और हैदराबाद वगैरह में एक तहरीक शुरू की है और ये आइडिया जो है बेसिकली यूएसए वगैरह से आया है कि विज़िट माई मॉस्क, यानी मुसलमान अपने पड़ोसियों से कहते हैं कि आप आइए हमारी मस्जिद में और फिर उसके बाद उनके साथ जो इंटरेक्शन होता है और उसके साथ जो अपने पड़ोसियों के साथ जो तबादले ख्यालात होता है तो इससे बड़ी हद तक जो है मुसलमानों के ताल्लुक़ से जो गलत फहमियाँ हैं उनको दूर करने का एक मौका मिलता है. तो मैं समझता हूँ कि अगर इसी तहरीक हम लोग बम्बई में भी शुरू करें और जैसे सिर्फ वाई रेस्ट्रिक्ट अवर सेल्फ टू जस्ट विजिटिंग अ मॉस्क, हम एक दूसरे के गुरुद्वारे में जाएँ, चर्चेज़ में जाएँ, उनसे जो है चाय पे चर्चा कर लें अगर चाहें तो, और इस तरह जो है हम एक नेटवर्क ऐसे लोगों का पैदा कर सकेंगे जो हम ख्याल हैं और हम रकाब होंगे आपके. मैं मौलाना नदवी साहब से गुजारिश करूंगा कि इस ख्याल पर ज़रा और रोशनी डालें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मैं बहुत ताखिर से आया और ताखिर हो भी रही है, ये मैं आपका वक्त लूँगा नहीं. मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ सूफिया कराम के सिलसिले में एक बहुत बड़ा नाम आता है बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह का, बहुत बड़ा नाम है. बाबा फरीद की खिदमत कुछ लोग हाजिर हुए, उन्होंने कैंची दी उनको, तो पूछा बाबा ने भाई ये किस काम की है, क्या था कागज़ हो कपड़ा हो कुछ काटना हो तो ये काम में आती है और सही करती है. तो बाबा ने फरमाया मुझे सुई धागा ला दो, मैं जोड़ने का काम करता हूँ, मैं तोड़ने का काम नहीं करता. दर हकीकत ये वो रूह थी मजहब इस्लाम की जिसकी बाबा फरीद ने नुमाइंदगी की है. मैं ये बता दूँ आपको कि मज़हब लड़ता नहीं, मज़हब लड़ने के लिए नहीं आया है, लड़ते मज़हब वाले हैं, हम लड़ते हैं आप लड़ते हैं, और हम आप इतना माहिर हैं लड़ने में, हम किसी का लिहाज नहीं करते, किसी का एहतराम नहीं करते, किसी की सुनते नहीं, और उसकी वजह मज़हब नहीं है, उसकी वजह सिर्फ इतनी है हम खुद को नहीं पहचानते. अगर हम अपने को पहचान जाएँ तो हम लड़ाई दंगा फसाद हम बंद करते हैं. देखिए इस्लाम मज़हब है, उसमें अल्लाह का नाम है सलाम, और ये नाम अल्लाह ने अपने मानने वालों को भी दिया है. सलाम के माने ही आते हैं अमन, शांति. मोमिन वही है जो सुल्ह कुल हो, जिसमें फसाद झगड़े की कि जरासीम न हो. इधर कहा जाता है अलमुस्लिम मन सलम अलमुस्लिमून मिन लिसानिही वयदिही, जिसके हाथ जिसकी जुबान जिसके पांव से लोग महफूज रहें. अल्लाह ने जब ये कहा कि वो सारी दुनिया का बनाने वाला है और शायद सारी दुनिया इसको मानती है, तरदीद नहीं करती इसकी, तो अल्लाह ने सबको अपना बना लिया है. तो एक बाप के बेटे अगर लड़ेंगे तो शायद ये शरीफाना अमल नहीं होगा, बिल्कुल ऐसे ही एक खुदा के बंदे आपस में लड़ें ये भी गैर शरीफाना अमल होगा, सोचना पड़ेगा. बातें तो बहुत ही कहने की हैं लेकिन मैं बात आगे बढ़ाऊंगा नहीं क्योंकि देर हो रही है. मैं जिगर क्या एक शेर हाजीन की नज़र करूंगा कि वो अदाए दिलबरी हो, वो अदाए दिलबरी हो कि नवाए आशिकाना, वो अदाए दिलबरी हो कि नवाए आशिकाना, जो दिलों को फतेह कर ले वही फातेह ज़माना. आइए दिल जीते ज़मीन जीत के क्या मिलने वाला है. शुक्रिया.
यानी हरप्रीत सिंह जी साहब, जसप्रीत सिंह जी साहब, मैं जैसे जैसे सिख मज़हब का मुताला करता हूँ, जैसे जैसे गुरु नानक के हयात और खिदमात के बारे में जैसे जैसे पढ़ता जाता हूँ, तो मुझे लगता है कि इस्लाम और सिखिज़्म के दरमियान बहुत कम फ़र्क है। वहदानियत आपके यहाँ भी है उसी तरह जिस तरह वहदानियत का तस्वुर हमारे यहाँ है, शिर्क जो है आपके यहाँ भी ममनू है जिस तरह हमारे यहाँ ममनू है। हरमंदर साहब में जब लोग दाखिल होते हैं अपनी इबादत के गरज से, तो वो पैर धोकर अंदर जाते हैं, एक तरह से वुजू करके अंदर जाते हैं। फिर मैंने एक जगह पढ़ा कि आपके यहाँ दुआओं की कबूलियत का वक्त वही है जो मुसलमानों में तहज्जुद की नमाज़ और फजर की नमाज का वक्त होता है। तो मुझे इस बात पे हैरत हुई कि हम लोग जब इतनी सिमिलैरिटीज़ हैं हमारे दरमियान, तो हम लोग उसके बाद भी जो है इतने फासले क्यों हैं, और हम लोग इन फासलों को कम करने के लिए क्या कर सकते हैं। स्पेसिफिकली सिख मज़हब और इस्लाम मज़हब के बात मैं कर रहा हूँ, लेकिन ये चीज़ जो है ये बहुत वसी एक मौजू है और इसमें तमाम मज़ाहिब और तमाम हिंदुस्तानी शहरी जो है इस दायरे का हिस्सा बन जाते हैं। अभी क्या है, कुछ महीनों की बात है, पंजाब में एक शहर है समाणा, वहाँ पे सभी लोग मुसलमान रहते हैं, खानदानी सैयद, और उनमें से किसी एक ने मुसलमानों से एक किताब लिखी है, मुसलमान और सिखों की आपसी सांझ, आपसी तालमेल। तो अभी उस राइटर का नाम मुझे मालूम नहीं, उस समाने में रहने वाला है बॉम्बे अपने पंजाब में, वो मुसलमानों का वहाँ पे गढ़ है बहुत बड़ा सदियों से। तो उन्होंने जो लिखा है भी इस्लाम और सिखों की सांझ, आपसी तालमेल, तो बहुत सारी बातें जो हैं आपस में मिलती हैं। आखिर में जाके कुछ दो चार बातें जो हैं वो आपस में नहीं मिलती। दूसरा जो आपसी सांझ की बात है, अभी जैसे मैं बात आपके साथ करी थी पहले कि गुरु नानक साहब का जो पहला साथी है भाई मर्दाना, कम से कम 50 साल गुरु नानक साहब के साथ रहे मुसलमान। गुरु गोविंद सिंह के जो निकटवर्ती शिष्य हुए हैं नबी खां, गनी खां, उनकी गुरु गोविंद सिंह की बहुत अच्छी सांझ थी, तालमेल था, और होर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गुरु नानक के, गुरु गोविंद सिंह के श्रद्धालु भी हुए हैं। पीर बुद्धू शाह, हजरत निजामुद्दीन, इनकी 14वीं पीढ़ियों में पीर बुद्धू शाह हुए हैं, एक गुरु गोविंद सिंह के महाराज के मुरीद हुए हैं। और हजरत निजामुद्दीन, इनका जो पिछला घराना है, जो बैक है, जो पिछोकड़ है, बीबी फातिमा से मिलता है। तो इस्लाम घराने का इससे सबसे बड़ा परिवार, उनकी जो अखिली पीढ़ी है पीर बुद्धू शाह, वो गुरु गोविंद सिंह की महाराज के मुरीद हुए हैं। गुरु गोविंद सिंह की पहली लड़ाई में उनके दो बेटे शहीद भी हुए हैं। पीर बुद्धू शाह की जो उनके पत्नी थे बीबी नसीरा, तो उन्होंने पूछा था मेरे बेटे कहाँ गए, तो पीर जी कहने लगे भी गुरु गोविंद सिंह जी ने वहाँ पे जो जंग हुआ है वहाँ पे वो शहीद हो गए हैं, भी उनकी इवज में क्या मिला है। तो गुरु गोविंद सिंह से पीर जी ने बालों के टूटे हुए केस लिए थे और एक सिर की दस्तार। पीर बुद्धू शाह ने उस चीज को अपने घर में अखिले दम तक संभाल के रखा हुआ था।
तो ऐसे ऐसे मुरीद गुरु घर के गुरु नानक साहब के उपासक रहे हैं। जैसा कि मौलाना जी ने फरीद का बात की है, तो फरीद साहब के जो कलाम हैं वो गुरु ग्रंथ साहब के अंदर बहुत सारे लिखे हुए हैं। रत्ते इस खुदाए रंग दीदार के विसरया जिन नाव से हुए भारतीय। इस्लाम के अंदर बुतपरस्ती मनाई है, सिखों के अंदर भी बुतपरस्ती मनाई है। इस्लाम के अंदर तस्वीर की पूजा नहीं है, सिखों के अंदर भी तस्वीर की पूजा नहीं है। हजरत मोहम्मद साहब के जो सुपत्नी हैं बीबी आयशा, तो उनके पास एक खलीफा आया था, तो उनसे पूछा भी हमें बताओ हुजूर का जो मुहांदरा है, जो नाक नक्श है, वो कैसा है। तो खलीफे ने सोचा भी ये बात सुन के फातिमा जी हमारे से बहुत खुश होएंगे, वो बहुत नाराज हुए। कहने लगी खबरदार, अगर आपने उनके होलिये बारे कुछ पूछा मेरे से बुरा कोई नहीं होएगा। अगर हुजूर का हजरत मोहम्मद साहब का होलिया देखना है, जाओ कुरान पढ़ो, कुरान की जो आयतें हैं उन्हें विचारो, कुरान की आयतें ही उनका होलिया है, उनके दर्शन है, उनकी तस्वीर है। ये विचार गुरु नानक साहब जी कहते हैं गुरु की मूर्त मन में ध्यान। जो हमारा गुरु है वो शरीर गुरु नहीं, तस्वीर गुरु नहीं। जो गुरु नानक साहब के कलाम हैं, गुरु नानक साहब के बोल हैं, जिन्हें गुरबाणी कहते हैं, वो गुरु ग्रंथ साहब में लिखे हुए हैं। तो हम किसी बुत परस्ती की पूजा नहीं करते, तस्वीर की पूजा नहीं करते, ज्ञान की पूजा करते हैं। और ज्ञान का सागर गुरु ग्रंथ साहब। तो काफी हद तक विचार मिलते हैं। बिफोर वी वाइंड अप अवर डिस्कशंस, आई हैव गॉट अ क्वेश्चन फॉर बोथ ऑफ यू। द डेलिब्रेशंस दैट हैव बीन गोइंग ऑन फॉर ऑलमोस्ट 1.5 hours, it boils down to one thing, resolution of conflicts. How do we minimize these conflicts, especially in the scenario of our own country? Well, the whole world is our theater, no doubt, but charity begins at home, right? So what are your ideas for conflict resolution in our society, in the Indian society? This question is posed for both of you. As Father mentioned, the simple truth is, to get rid of any conflict, love thy neighbor as thyself, and love thyself as thy neighbor. Simple as that. As I said, if you give happiness to the others and forget about yourself, you will also be happy, and the person also will be happy. Maybe the person may not appreciate. Maybe the person is ungrateful. Maybe the person has no thinking that we are doing something. But as I always been telling, anything goes wrong. You know, to my people, I always say, हमारी नेकी हमारे साथ। वो कितना भी बुरा करे, हमें कुछ नहीं करना है, सोचो भी मत, क्योंकि हम तो बहुत कुछ कर सकते हैं। We have got a very good standing in the community, but still, at no time one has to think to spoil, you know, the other person's life. The best is to keep to yourself and keep on increasing your goodwill to the people. So ultimately, the goodwill will stay with you for the lifetime. And the path to ultimate, to meet the God, is clear for you. Thank you. Dr. Rahul. This is a very good question that you asked. My explanation is, the peace and harmony start from our own mind. The conflicts and struggle
they are always occur in everybody's minds, in different situations. Even in his personal life, he's struggling. Even in his family life, there are also conflicts and differences comes. So first we have to clear our minds. Some people say Buddha did not believe God, not like that. Buddha believed God. He never denied. But he emphasizes more on the human mind and human nature. And we have to rectify our minds. And for that, first of all, we have to understand ourselves. I have to understand myself. Who am I? What is my mind? What kinds of mind I am carrying on? How the mind and body, my mind and body, they are interrelated, how they are working. If I don't understand that, very difficult to purify the mind. So that's why first of all, understand yourself. Charity begin at home. So like that, start from yourself, start from your family, and expand the compassion, love, goodwill, happiness, harmony towards each and everyone. Everyone be happy. Give the happiness to everyone, whatever possibly you can give. Hum baat sakte hai, baatna chahe to, wo shakti hum mein hai. बांटना चाहे तो बांट सकते हैं, सुख देना चाहे तो दे सकते हैं, और इसीलिए बुद्ध कहते हैं कि माता यथा नियंग पुत्तं आयुषा एक पुत्तं मनु रखे एवं पि सब भूतेषु मानसं भावये अपरिमानं। बुद्ध ने कहा कैसे लव करो कि जिस प्रकार किसी माता को बहुत लंबे अरसे के बाद बच्चा हो जाता है, शादी होकर 15-20 साल हो गए बच्चा हुआ नहीं, लेकिन 15-20 साल के बाद एक ही बच्चा हो गया, तो एक बच्चा 15-20 साल के बाद होने के बाद इतना वो प्यार करते हैं अपने बच्चे पर, दिलो जान से प्यार करते हैं, क्योंकि मेरे बच्चे को बुखार न आए, मेरे बच्चों को कांटा न रुते, मेरे बच्चों को कोई तकलीफ ना हो। ऐसे एक लौटे बेटे पर जैसा जैसी माँ प्यार करती है, उसी प्रकार बुद्ध कहते हैं एवं पि सब भूतेषु मानसं भावये अपरिमानं। जिस प्रकार एक लौटे बेटे को माँ प्यार करती है, उसी प्रकार सभी के लिए ऐसा प्यार करो, सभी के लिए, नेबर के लिए, मित्र के लिए, भाई के लिए, बहन के लिए, पड़ोसी के लिए, सभी के लिए वो प्यार अपने हृदय में डेवलप करो, सुख मिलेगा ही, सुख आएगा, सुख बांटो। ये आप पर, हम पर, सब पर डिपेंड है, और हम सब मिलजुल कर काम करें तो कौन हमें अशांत बनाने वाला है? कौन? कोई बाहर का नहीं बनाएगा। आपने, हमने, सभी ने मिलकर उस रास्ते पर चलना चाहिए, और अपने माइंड को हमें मतलब अपने माइंड प्योरीफाई करना चाहिए। प्योरिटी ऑफ माइंड, प्योरिटी ऑफ एक्शन, प्योरिटी ऑफ हार्ट, एंड डेवलप कंपैशन टुवर्ड्स ईच एंड एवरीवन। दैट विल ब्रिंग पीस एंड हैप्पीनेस। थैंक यू सर। विद दैट वी कम टू द एंड ऑफ दिस सेशन। और इससे पहले कि सेशन अपने इख्तिताम को पहुँचे, मैं चाहूँगा कि आप तमाम हजरात की जानिब से आज के पैनलिस्ट्स के लिए जो है ज़ोरदार तालियां एक बार हो जाएं। इनका शुक्रिया, बहुत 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 काम की बातें यहाँ हुई हैं। और मैं अब गुजारिश करूँगा कि अपने मेहमानान किराम की खिदमत में हम लोग प्लांट्स ऑफ हारमोनी पेश करना चाहते हैं। वैसे तो हार, फूल और इस तरह के तहाइफ पेश किए जाते हैं, लेकिन हमने सोचा कि ज़रा उससे हट के कोई चीज़ हो। और
पौधों की क्या अहमियत है और हमारी ज़िंदगी में हमारे एनवायरनमेंट के लिए उनके क्या उनका क्या मकाम है, इस पर जो है रोशनी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम इस सेशन को यहीं पर ख़त्म करते हैं और आखिर में सिर्फ ये अहद करना चाहते हैं कि हम लोग विल शन वायलेंस इन ऑल इट्स फॉर्म्स, और वायलेंस नॉट ओनली इन इट्स आउटवर्ड फॉर्म्स, बट वायलेंस वो जो हमारे जहनों में है और हमारे दिलों में है और एक दूसरे के ताल्लुक से जो हम मनफी ख्यालात रखते हैं, उन ख्यालात से जो है अपने आप को जो है दूर रखेंगे।